नमस्कार, डॉक्टर स्पेक्ट्रा में मैं आज पेशेंट अभय का वीडियो शेयर करूंगी जिनको टिनाइटिस की प्रॉब्लम है उस कान में, जिसमें उन्हें काफ़ी हियरिंग लॉस भी था और सुनने में दिक्कत होती थी और टिनाइटिस की वजह से कुछ समझने में और ज़्यादा तकलीफ़ होती थी। ट्रीटमेंट के बाद 15 दिन 20 दिन के बाद ही उन्होंने हमें एक बार क्लिनिक विज़िट किया और एक वीडियो दिया। आज उनको पहला वीडियो हम शेयर करेंगे जो कि 15 दिन के बाद या 20 दिन के बाद उनका क्या ट्रीटमेंट का प्रोसेस रहा और उन्हें कितना इम्प्रूवमेंट आया। और अब 3 महीने के बाद ही हम नेक्स्ट वीडियो शेयर करेंगे कि उसके बाद उनका क्या रिज़ल्ट है। आइए देखते हैं अभय के वर्ड्स। हेलो अभय। अभय, आप बताइए क्या क्या प्रॉब्लम होती थी आपको। आप हमारे यहाँ डॉक्टर स्पेक्ट्रा में ट्रीटमेंट ले रहे हो टिनाइटिस का। कौन से कान में दिक्कत होती थी, कहाँ कहाँ दिखाया और कब से प्रॉब्लम और आवाज़ कैसी आती थी? मैम, मेरे राइट साइड कान में करीब 1.5 साल से आवाज़ आ रही है। इसके पहले मैं बहुत सारा क्लिनिक में दिखा चुका है। बिहार में दिखाया, पटना, BHU जाने के लिए सोच रहे थे, दिल्ली में भी 2-3 डॉक्टर से दिखा लिया। उसके बाद जब यूट्यूब पर आपका वीडियो देखे फिर हम यहाँ आए। तो आपके जैसे दाहिने कान में ही आवाज़ आती थी। हाँ। कैसी आवाज़ आती थी आपको? जैसे झिंगुर बोलता है वही साइड का आवाज़ आती है। और ये आवाज़ कब ज़्यादा होती थी, कब कम होती थी, कैसे कैसे क्या लगता था पूरे दिन भर में? पूरे दिन का आवाज़ रहता था। तेज होती थी कभी नहीं, या कम रहती सेम थी? ही आवाज़। चाहे रात हो चाहे दिन हो, हाँ। 24 घंटे सेम ही हाँ, रहती सेम ही थी। आवाज़। तो इस पे ध्यान लगा रहता था आपका? हाँ। तो जब एक डॉक्टर से दिखाया दिल्ली में, जब वो बोले कि ठीक नहीं होगा कभी, उसके बाद ज़्यादा ध्यान देना लगा इस पर। तो आपको कैसा लगा जब डॉक्टर ने बोला अरे ये तो कभी ठीक ही नहीं होगा, तो आपको क्या लगा? फिर मैं घबरा गया, क्या हो गया मेरे को। फिर इधर उधर पता किया तो कहीं नहीं मिला। फिर आपका यूट्यूब पर वीडियो देखे, फिर 2-3 वीडियो देखने के बाद फिर हम आए यहाँ। तो आपको क्या ये जो आवाज़ जैसे आई थी तो इसके लिए दवाइयाँ भी लिखी डॉक्टर ने, जैसे हाँ। न्यूरोजेन लिखी है, रेबाजेन लिखी है। ये आपको कितने दिन या महीने खाने को बोला आपको डॉक्टर ने? ये दो दवाई बोले, 2 महीना खाने थी, 10 दिन खाना है। फिर एक दवाई बोले कि 3 मंथ खाना है। तो आपको क्या आराम मिला दवाई खाने से? नहीं, कुछ नहीं। आपको और क्या दिक्कत होती थी? जैसे कि आपका जो हियरिंग रिपोर्ट है वो दिखा रहा है हाँ। कि एक कान में, सीधे सुनाई कान नहीं में बिल्कुल सुनाई भी नहीं बिल्कुल देता सुनाई था देता। और आवाज़ भी बहुत तेज आती हाँ। थी। क्या आपको कभी ऐसा लगा कि आपको सच में सुनाई नहीं देता या आवाज़ की वजह से सुनाई नहीं देता? राइट साइड से कोई बोलता है तो लगता है सुनाई नहीं दे रहा है, अगर लेफ्ट साइड से बोल रहा है सुनाई देगा। और शोर कैसा रहता था? राइट साइड ही रहता हाँ, था या राइट पूरे साइड। सर में भी होता था? नहीं, राइट साइड। शोर की वजह से और क्या क्या दिक्कत होती थी? सोने में थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा था। और सर में भारीपन भी रहता था? हाँ, रहता था। राइट साइड से ही। राइट साइड का कौन सा एरिया भारी रहता था? कान की तरफ से लगता था कि कुछ भारी टाइप है। कुछ भारी टाइप है। और अभी ठीक लग रहा है? अभी तो ठीक है। और ये बताओ कि जैसे आप बता रहे हैं कि 1.5 साल से ये प्रॉब्लम हो रही है, तो आपके घर वालों को बताया आपने ये प्रॉब्लम के बारे में? बताए थे लेकिन उतना नहीं बोले थे कि इतना सीरियस है। हम बोले नॉर्मल है। तो उन्हें क्या लगा कि आपका वहम है, ऐसी तो कोई आवाज़ हमें तो नहीं आ रही है, तुम्हें क्यों सुनाई दे रही है? फिर आपको आपने बताया कि अंकल आपके डॉक्टर भी हैं जिनसे आपने हाँ। मेरी बात कराई थी, तो वो कहाँ पे, क्या डॉक्टर है वो? हाँ, कहाँ पे? डॉक्टर है, विनय मोहन एम्स हॉस्पिटल में। अच्छा। और आपने पटना, बिहार, रांची वगैरह में भी सब हाँ, जगह दिखाया? दिखा लिया। कौन से हॉस्पिटल में दिखाया वहाँ? पटना देखा है, रेड क्रॉस हॉस्पिटल है। ओके। सरकारी हॉस्पिटल है, उसमें बोले वो लोग कि सारा कुछ मशीन मिलता है चेक करने के लिए, हम उसमें गए। फिर और दिल्ली में भी दिखाया, गाजियाबाद में। इससे पहले विक्रम में दिखाया। आप कौन सी जगह से हैं बिहार में? बिहार में हम आरा से हैं। आरा से हैं। हाँ। ठीक है। आप अभी जैसे नौकरी करते हैं, जब आप हाँ। काम करते हैं तो भी ये आवाज़ आपको परेशान करती है? काम में लगे रहते हैं तो पता नहीं चलता है, कहीं वहाँ पर भी शोर रहता है जहाँ काम करते हैं। उसके लेकिन बाद आवाज़ तो सुनाई हाँ, देती है। ध्यान देने पर लगता है कि आवाज़ आ रहा है। लेकिन जब शांत माहौल में जाते हैं तो फिर आवाज़ तो लगता है। ठीक है। अभी आप हमारा ट्रीटमेंट 1 महीने से ले रहे हैं, आपको थोड़ा आराम लग रहा है? हाँ, आपको आराम। क्या क्या आराम लग रहा है? अब सोने में भी थोड़ा अच्छा लग रहा है, जल्दी नींद लग जा रहा है। और जो भारीपन रहता था वो तो नहीं है, वो बिल्कुल ख़त्म हो बिल्कुल गया खत्म हो है और गया। आवाज़ थोड़ी सी डाउन हो गई है? हाँ, आवाज़ थोड़ा सा डाउन हुआ है। आप दिन में कितनी बार थेरेपी लेते हैं? 3 बार लेते हैं। 3 बार लेते हैं। 30-30 और मिनट आप तक। जब ये थेरेपी लेते हैं तो आपको क्या सजेस्ट किया गया है कि अपना काम करते हुए लेना है या हाँ। इसको बैठ के सुनना है? नहीं, कुछ भी काम करते रहो। तो ऐसा कुछ आपको लगता नहीं है कि मैं अलग से कुछ कर रहा हूँ, टाइम निकाल रहा हूँ? ठीक है। अब आप मुझे ये बताओ, आपको ये जो प्रॉब्लम हुई थी शुरू कैसे हुई? हम एक एक्चुअली मशीन चला रहे थे, कटिंग मशीन था। हम लोग जो काम करते हैं
तो मशीन चलाए 2-3 दिन, उसके बाद आवाज़ आ गया कान में। कटिंग मशीन चला रहे थे कंटिन्यूअस, तो 2-3 दिन के बाद हाँ, आवाज़ आ गई। ये आवाज़ शुरू हो गई। और ये आवाज़ जब शुरू हुई तब कम थी या तेज ही थी? बहुत कम थी, लेकिन हम ध्यान नहीं दिए। हम सोचे कि 2 दिन में ठीक हो जाएगा। ये धीरे-धीरे लेवल बढ़ते गया। ओके, और वो बहुत तेज हो गया। बहुत तेज हो गया। और अभी प्रेजेंट सिचुएशन ये थी कि आपको वो आवाज़ बहुत तेज आई थी। ठीक है, तो आपको जब फर्स्ट टाइम मैंने थेरेपी दी थी इससे, टिनाइटस रिलीफ डिवाइस से, तब आपको थोड़ा आराम लगा। आराम लगा। तो आपको ये रिकमेंड कर दिया गया कि आप इसको घर पे यूज़ करो। हाँ। तब आप आराम से यूज़ कर पा रहे हैं। ठीक है, अब आपको मैंने जैसे बताया है कि 3 से 6 महीने में पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। आपको लगता है, विश्वास है कि हो जाएगी कि नहीं? लगता है मैम। जिस हिसाब से आपका भारीपन कम हो गया है और आपको सुनने में भी इम्प्रूवमेंट लग रहा है, जी, आपका क्या लगता है आपको? लगता है ठीक हो जाएगा फिर। लिसनिंग में कुछ इम्प्रूवमेंट लग रहा है, सुनने में? हाँ, कैसे पता चला कि मुझे सुनने में कुछ इम्प्रूवमेंट लग ऐसे रहा है? जब भी हम फ़ोन से बात करते थे, इस साइड से था आवाज़ आता था, इस साइड लगाता था खासा, ऐसा लगता है म्यूजिक कुछ बज रहा है। लेकिन अब ज़्यादा वॉल्यूम तेज रहता है तो लगता है कोई बात करता है तो हल्का बात समझ में आ जाता है। समझ में आता है, क्योंकि अंदर की साउंड कम हो गई है, इसलिए अब ये आवाज़ आपको सुनाई देने लगी है। ठीक है, अब आप किसी हमारे पेशेंट को कुछ मैसेज देना चाहेंगे जिनको ये प्रॉब्लम है? मैम, हम बोलना चाहते हैं कि जितना कोई के हुआ है, आके यहाँ एक बार चेक करा ले और ट्रीटमेंट ले। सब कुछ बेटर हो रहा है, उसका भी हो जाएगा। चलो ठीक है, थैंक यू सो मच। अब टेक केयर।